लखनऊ के काकोरी क्षेत्र में स्थित एक मंदिर परिसर में एक दलित बुजुर्ग के साथ अमानवीय व्यवहार का मामला सामने आया है। खराब स्वास्थ्य के कारण बुजुर्ग ने अनजाने में मंदिर परिसर में पेशाब कर दिया। इसके बाद एक व्यक्ति पर यह आरोप लगा है कि उसने बुजुर्ग को न केवल डांटा बल्कि जमीन पर पेशाब चाटने और फिर मंदिर परिसर को साफ करने के लिए भी मजबूर किया। वीडियो में पीड़ित बुजुर्ग ने पुष्टि की है कि उसे अपनी गलती के लिए ये अमानवीय सजा भुगतनी पड़ी। मामले की शिकायत दर्ज होने के बाद पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है और कानूनी कार्रवाई की जा रही है। सामाजिक संगठनों ने इस घटना की कड़ी निंदा करते हुए दोषियों के लिए सख्त सजा की मांग की है।